कफ सिरप सेहत के लिए घातक भी साबित हो सकता है। देखिए, WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक अगर किसी कफ सिरप में डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा तयशुदा से ज्यादा होती है तो वो सेहत के लिए खतरनाक साबित होती है और यहां तक कि उससे मौत भी हो सकती है। डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल की जो नॉर्मल रेंज होती है वो 100 ml कफ सिरप में 100 मिलीग्राम से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना वो सेहत के लिए खतरनाक साबित होगी। तो अभी जो है WHO ने अलर्ट जारी किया है कि इस तरह के कफ सिरप इस्तेमाल ना किए जाए, वरना ये सेहत के लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकते हैं।